વિન્ટર થઈ ગઈ એટલે ઠંડી લાગે. ઠંડીની સિઝન થઈ. હા ચલ સ્લીપર પહેર દો. જાઓ પહેરાવો. ચલો બોલાય. એવું ના કરાય, ઓપન કરવી પડે. નહીં આવે એ બહાર જ ઊભું રહેશે. અહીં આપી દે. આપી દે, આપી દે. ચલ મૂકી દે. पीछे पीछे पूरा बैक. ये द्विज का फेवरेट डॉगी है ना द्विज? नहीं ये ऐसा बोलता है कि ये वाइट वाला मेरा फेवरेट डॉग है. आ प्लांट तो तोड़ी नाख्यू ना जो बद्दा लीव्स. ये देखिए इस पे एक ही फ्लावर है और एक भी लीव्स नहीं है बिकॉज द्विज ने सारे तोड़ दिए है ना. तो कौन है तोड़िया? हम जो तो एक हाँ सब पापा ही करते हैं. सो ये वाला प्लांट, ये वाला लीव्स आपने तोड़ा है ना. ये जॉइंट करीस है. जॉइंट थाई बोला. हाँ हाँ यार जॉइंट हो गया. देखो ये गिर गया. अब क्या करेंगे? जॉइंट ना थाय. આજે શું મમ્મ બનાવી છું ત્રીજું? ત્રીજું શું ખાવું છે? ના થાય તે તો તોડી નાખે પછી જોઈન્ટ ના થાય. આપણો હાથ તૂટી જાય તો જોઈન્ટ થાય ના. તો પછી देखिए कृष्ण बेटा केम ना. गुड मॉर्निंग. તો અત્યારે શું બનાવવાનું છે આપણે હવે? બીજું ચા પીવાનું કે દૂધ પીવાનું? ઓપન યોર આઈઝ. જો જોની જોની વાળું કેવું કહેવાય? જો એ ટંગ બતાવેલા. એ વેર ઇઝ અ ટંગ? વેર ઇઝ અ ટંગ? બીજું તો ટંગ છે જ નહીં. શું તારા ડોગીનું નામ શું છે? લાલુ. એ રીજની ટંગ આવી. બહુ નાની ટંગ છે. લાલા બહુ મોટી જીબડી આઈલા. बहुत ही खांसी हो गई है द्विज को. तो अभी हम क्या पिएंगे? द्विज दवा पीवे છે ને. હળદર ને મધ ચાટવાનું છે. તને બહુ ભાવે છે ને? તને બહુ ભાવે છે ને? तो यहाँ पे सुबह सुबह क्या हो रहा है? ये प्लांट आपके सूख क्यों रहे हैं पत्ते इसके? पानखर ऋतु है इसलिए. ओके पानखर ऋतु आ गई है सीज़न, इसलिए इसके सारे पत्ते झड़ जाएंगे. और एक पानखर तो है ही हमारे घर में जो सारे पत्ते तोड़ देता है ને. તું તોડે છે ને બધા લીવ્સ? બેટા બોડું કોને કર્યું? ટટ્ટુ થઈ ગયો. હા ટટ્ટુ થઈ ગયો. टकलो થઈ गया. टकलू થઈ ગયું. તારે टकलू कर दिया. वो प्लांट्स की लीव तोड़ दी और बोल रहा है कि वो टकला हो गया. पता नहीं सारे लीव्स ऐसे सूख रहे हैं क्योंकि अभी बारिश भी नहीं है और पानखर सीज़न भी आ गई है तो सारे पत्ते झड़ जाएंगे सूख के. મમ્મા તું टू बनाए. ओके ओके. હવે 0 બનાય. નાનો બનાય બેટા. 2 0 0 20. હવે નાનો લખજે. 1 સ્લીપિંગ લાઈન કર. ચલ નીચે સ્લીપિંગ બાકી છે, કર લાઈન. વનમાં સ્લીપિંગ લાઈન. આ શું બનાવ્યું તે? 2 1 21. હવે 2 2
22। 22। तो अभी मैं आ गई हूँ गार्डन में और बचे हैं शाम के 5। गार्डन में से मैं लेने के लिए आई हूँ तुलसी। तो यहाँ से मैं तुलसी के थोड़े से पत्ते तोड़ लूँगी। इसमें चींटियाँ हो गई है। तुलसी के साथ में अरडूसी के भी 1-2 पत्ते ले लूँगी। तो ये हमारा अरडूसी का प्लांट है और पता नहीं इसमें देखो ये सूखने लगा है, क्या हुआ है वो पता नहीं। तो मैं इसका भी एक पत्ता ले लूँगी। और अभी मैं आ गई हूँ हमारी बालकनी में। हमारे बालकनी में जो प्लांट है उसमें से एक अजवाइन का प्लांट है। तो इसमें से मैं 1-2 पत्ते ले लूँगी। नीचे से तोड़ना पड़ेगा। ये भी धूप में अब थोड़ा थोड़ा सा इसका येलो सा हो गया है। नहीं तो जब बारिश था, बारिश के सीज़न में एकदम ग्रीन इसके लीव्स थे। तो मैं देखिए ये नीचे से तोड़ रही हूँ। देखिए ऐसा आता है इसका। और ये बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है क्योंकि अभी द्विज को कोल्ड और कफ थोड़ा सा है। तो मैं इसका उसको वो रस निकाल के पिलाऊंगी तो इससे उसको राहत मिलेगी। मैंने इसमें लिए हैं तुलसी, अजवाइन के पत्ते और अरडूसी। हमारी अरडूसी थोड़ी सी सूख गई है तो मैंने वो ही जो यूज़ नहीं आने वाले पत्ते थे वो ही ले लिए। तो आधा सा मैं जो सूखा हुआ है वो निकाल दूँगी और दूसरा मैं यूज़ में ले लूँगी। अभी मैं इसको पानी से धो के रख दूँगी। अभी मैं बनाऊँगी, रात के टाइम पे बनाऊँगी, तभी मैं आपको दिखाऊँगी कि मैं इसमें क्या क्या। सेमा बैठो तू आ हेजवीज सेमा बैठो सेना बॉक्स में सेनु बॉक्स है। ओके हाँ पोताना बॉक्स में। कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है, फाइन लग रहा है। टूट जाएगा और ये टूट गया। ज्वाइन कर दिया बोलो ज्वाइन कर दिया। अब आपको हिंदी पता चलती है? नो विद नो। चलो निकलो बाहर। बता आई माते तभी माते बाबा वे खस जा तई बाबा वे जो ના ના जो हैदराबाद છે ને આમાં મેં શું નાખ્યું છે ખબર તને? અરડુસી, અજમાના પાન, આદુ અને તુલસી અને સોલ્ટ. નૂડલ્સ જે છાંટા આવશે हल्दर नाखनी. हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, बाद में मिक्स कर लेंगे और उसके बाद तू भी पीछे यस स्पून लेना धीरे लेना ते जाओ चांस नहीं. पकड़ा नाटकी બે હાથે પકડ
बोला नहीं तो तो अब ये रेडी हो गई है हमारा अरडूसी का रस और अभी द्विज इसको चुरा दे टेस्ट करने क्यों लाग्यो अंदर जगह 1 स्पून मस्त છે बस 1 સ્પૂન ને 2 સ્પૂન ઓકે ઉધરસ ગાયબ થઈ ચાવ જશે 2 2-3 વાર પછી મમ્મા પી જશે ઓકે स्पून 3 ઓનલી 3 લાસ્ટ ગુડ બોય પ્લેન આવ્યો જો જલ્દી લે 1 2 3 જલ્દી દ્વિજ 3 લાસ્ટ પછી હું પી જઈશ બસ પક્કા પ્રોમિસ ये कड़वा होता है थोड़ा सा और इसमें मैंने हनी भी नहीं डाला है फिर भी ये 3 स्पून पी गया अभी मेरा टर्न बड़ी ज्यादा मेरा गुड के ना શું બનાવે છે દ્વિજ अरुषिनो पान अरडूसीનું रस अब क्या डालना है उसमें क्या क्या डाला है आपने अंदर छे अंदर क्या क्या डाला है आपने दे डालना ये तो जीरा है जीरा थोड़ा डालते हैं उसमें वो डालते डालते हैं ओके तो जीरा डालो जीरा नहीं डालते डालते और क्या डालेंगे अजवाइन थोड़ा सा ही डालना नो चिली पाउडर चिली पाउडर भी ऐड कर रहा था अब टर्मरिक एंड देन चलो ये नए तरीके का बन रहा है तुलसी का रस देखिए इसमें जीरा भी डला है और मिर्च पाउडर भी डलने ही वाला था अभी पता नहीं पीने वालों का क्या हाल होता શું બનાવે છે તું આ અરુષિનો ચૂંચીનો જ્યુસ કેવો લાગે અરડુસીનો જ્યુસ દયો ગળ્યો ગળ્યો લાગે હા એનાથી શું થાય બેટા તાછી મત જાય ખાંસી મટી જાય પછી બીજું શું થાય બીજું તો શું ના થાય કચી ના થાય પછી દવાખાને લઈ જવું પડે આમ મારી સામે જો કોણે દવાખાને લઈ જવું પડે આમ સામે જો ના પીવે તો ને पानी भी डाल दिया है इसमें पूरे प्रोफेशनली बना रहे हैं कहाँ पे देखा है आपने ये सब कहाँ से सीखा आपने ये बनाना देखते हो मम्मी से मैंने सिखाया है कब सिखाया ये रेडी हो गया ना नो अभी नहीं हुआ है ना कब तक रेडी होगा वादा छे कितनी देर लगेगी 1 मिनट 2 मिनट 5 मिनट तो इन द बैक कितने मिनट 5 मिनट 5 मिनट उससे ज़्यादा हो गई नहीं ज्यादा हो गई ओके कितना पानी डाल रहे हो आप डाला क्या हुआ व्हाट हैपन तो what no open तो चलो अभी ये हमारा कार्यक्रम तो चलता ही रहेगा पता नहीं इसका क्या बनेगा लेकिन हमने तो वो पी लिया है अरडूसी का रस तो अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना ओके गुड नाइट बाय bye गुड नाइट जय श्री कृष्ण दशी चाचा पेपा पिग क्यों कहती जो night night बाय बाय तो कर दे bye